हेलो दोस्तों, मैं श्रीलंका कुमार बोल रहा हूँ। ये मेरे पास ये एफ&डी का एक 2300X मॉडल है। देखिए एफ&डी का 2300X मॉडल है। ये 5.1 है, आप देख सकते हैं। इसमें प्रॉब्लम है एक पावर सप्लाई का और एक साउंड का, दोनों प्रॉब्लम है। पावर सप्लाई में ये कंडेंसर ख़राब था, फूला हुआ था, तो मैंने चेंज कर दिया है। और आउटपुट में इस पर भी ये भी दोनों कंडेंसर खुला हुआ था, तो मैंने चेंज कर दिया है। इसे मैंने 1035 का कंडेंसर लगाया है। जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए दोनों। और यहाँ मैंने 100 में 450 वोल्ट का कंडेंसर लगाया है। और इस पावर सप्लाई में अभी प्रॉब्लम है, ये 3 बार 4 बार ऑन ऑफ करने पर ये सप्लाई आउट करता है। और ये सप्लाई आउट ज़्यादा करता है, इसको 9 वोल्ट करना चाहिए, तो ये 12 वोल्ट करता है, इसमें प्रॉब्लम आएगा, साउंड भी नहीं देगा। तो पहले मैं इस आईसी को इस पावर सप्लाई को पहले मैं बनाता हूँ। दोस्तों, ये देखिए पावर सप्लाई निकाला है। अब मैं आपको इसका वोल्टेज दिखा रहा हूँ। ये मैंने लाइन दे दिया और एक पिन मेरा ग्राउंड है। मीटर की तरफ देखिएगा, देखिए कोई वोल्टेज नहीं है आउटपुट में, यहाँ कोई वोल्टेज नहीं है। और मैं इसे 2-3 बार बंद और चालू करूँगा, तो आप देखिएगा देखिए मैंने स्विच बंद किया और फिर स्विच चालू किया, नहीं आया। फिर मैंने बंद किया, ये नहीं आया। अभी भी नहीं है। मैं बंद करता हूँ। मैं चालू किया, नहीं आया। कोई वोल्टेज नहीं है। आप देख सकते हैं कोई वोल्टेज नहीं है। और मैं इधर कहीं भी टच करूँगा, ये वोल्टेज इधर बन जाएगा। मीटर निकाला और यहाँ हाई वोल्टेज रखा और यहाँ देखिए सप्लाई 300 वोल्टेज बन जाता है। यदि 300 वोल्टेज बन चुका है, 345। देखिए 340-45 बना हुआ है। और इधर कोई सब देखिए सप्लाई आ गया। ये सप्लाई आ गया दोस्तों, लेकिन ज़्यादा आ रहा है। यहाँ 9 वोल्ट आना चाहिए माइनस और 9 वोल्ट प्लस। ये प्रॉब्लम मैं आपको बताता हूँ कहाँ से आ रहा है। सेट को ऑफ कर दिया है, कंडेंसर चार्ज है। मैं इसे डिस्चार्ज कर लेता हूँ और फिर मैं दिखाऊँगा कहाँ से प्रॉब्लम मुझे मिला। मैंने दोस्तों ये बोर्ड से देखिए PWM IC निकाल दिया है। और यहाँ का एक रेजिस्टेंस भी निकाला है, जिसका लोकेशन नंबर R11 है। और यहाँ से मैंने ये PWM IC निकाल दिया है।
और ये देखिए यहाँ पे रखा हुआ है निकाल के मैंने, ये रेजिस्टेंस और ये आईसी, और ये मैंने ये लगा रहा हूँ आईसी और रेजिस्टेंस। ये आपको आईसी नंबर भी मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है, पूछते हैं मुझसे। तो ये रहा आईसी नंबर, देखिए 848L52, ये आईसी नंबर है। और ये रेजिस्टेंस है 10 ओम का SMD। तो मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ। मैंने इसका पावर सप्लाई रिपेयर कर दिया है दोस्तों, और इसमें मैंने क्या क्या निकाला है ख़राब, वो भी मैं आपको भी दिखाऊंगा। पहले मैं आपको वोल्टेज एक बार दिखा देता हूँ। इसमें पहले 3 बार 4 बार प्लग लगाने पर ऑन होता था, अभी एक बार में ऑन हो रहा है। आप मीटर की तरफ वोल्टेज देखिए, यहाँ से ये देखिए मैंने लाइन दे दिया से, ये लाइन दे दिया, ग्राउंड मेरा यहाँ से लगा हुआ है मीटर पर। और सप्लाई देखिए इसका प्लस 12.32 वोल्टेज, और सॉरी ये माइनस वोल्टेज है 12 वोल्ट, और ये प्लस वोल्टेज 12 वोल्ट एक बार में। अब मैं इसे भी लाइन कट करता हूँ। मैंने लाइन कट कर दिया है, ये देखिए अब ये 0 हो गया है। और फिर से मैं इसे लाइन देता हूँ, मैंने लाइन दिया और यहाँ देखिए 12 वोल्ट आ गया प्लस, 12 वोल्ट माइनस। मेरा पावर सप्लाई बिल्कुल ओके हो गया है। अब इसमें साउंड का भी प्रॉब्लम है। मैं आपको ये देखिए स्पीकर है, मैं इसमें ये खोसूँगा तो ये पूरा आवाज़ आने लगेगा। इस तरह का ये आवाज़ आता है साउंड का। और पावर सप्लाई में मैंने क्या क्या निकाला है मैं आपको इसमें दिखा रहा हूँ। देखिए कंडेंसर है जिसका वैल्यू है 22 में 25 वोल्ट, और ये ऑटो कॉपलर है, ये आईसी तो निकाला ही था, और ये रेजिस्टेंस जो, और ये TL 431 भी मैंने चेंज किया है, मैं आपको दिखा रहा हूँ इधर से। ये देखिए यहाँ मैंने 4725 कंडेंसर लगाया है, और ये TL 431 भी चेंज कर दिया है मैंने, और ये ऑटो कॉपलर भी, और यहाँ मैंने PWM IC भी लगाया था, और ये 10 ओम का रेजिस्टेंस भी मैंने चेंज कर दिया है, मैंने लगाया है। मेरा पावर सप्लाई ओके हो गया है। अब मैं इसमें देखता हूँ कितना IC ख़राब है, उस अनुसार मैं इसमें चेंज करता हूँ। अभी तो ये ऊपर वाला दोनों IC ख़राब है, मैं इसे चेंज कर देता हूँ। ये काफ़ी बारीक में है क्योंकि ये डबल लेयर बोर्ड है, इसमें उस तरह का सुराग नहीं, क्योंकि ये बिल्कुल क्लीन करना पड़ेगा तब इसमें IC वो नया लगा सकते हैं। अगर IC में अगर आप सोल्डिंग कर देंगे पहले तो इसमें IC अंदर नहीं जाएगा, इसलिए इसके निकाल के बिल्कुल नया IC ही इसमें लगाना है। मैं इसे पहले निकाल लेता हूँ। मैंने इसका 2 IC निकाल दिया दोस्तों, देखिए, और इसे क्लीन भी किया है क्योंकि ये इतना छोटा इसमें छेद है कि काफ़ी बारीकी से इसको साफ़ करना पड़ता है। और मैंने ये स्पीकर लगाया है फ्रंट में, और मैं आपको इसमें क्लिक सुना रहा हूँ। देखिए स्पीकर से आवाज़ आएगी, ये ऑडियो आ रहा है। मैंने सारा स्पीकर चेक कर लिया है, इसमें से ऑडियो आ रहा है। ये बूफर ख़राब था जो जिस तरह का, ये देखिए ये इसका बूफर ऐसी है, और ये दो मैंने निकाला है। और मैं इसे अभी लाइन काट देता हूँ और फिर मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए मैंने इसका 2 IC निकाला है, बाकी लगा हुआ है। और इसका देखिए सुराख कितना छोटा है। अगर आप लोग को ये सेट मिले तो इसे काफ़ी बारीकी से निकालिएगा और साफ़ कीजिएगा। और इसमें बिल्कुल नया IC लगाना है, ये नहीं कि पहले से रखा हुआ है जिसमें सोल्डिंग किया हुआ है वो IC इसमें नहीं लगेगा।
इसमें जब तक आप बिल्कुल नया आईसी नहीं लगाइएगा वो इसमें नहीं लगेगा। पुराना आईसी में सोल्डिंग लग जाने की वजह से इसमें ये सुराख में नहीं घुसेगा, इसलिए बिल्कुल नया आईसी लगाना है। इस पर आपको 20-30 आईसी है, आपको बिल्कुल नया लगाना है। तो मैं इसमें नया आईसी लगा लेता हूँ एक बार। मैंने पावर सप्लाई को भी टाइट कर दिया और इसमें 20-30 लगा दिया दोनों। ये देखिए बूफर का कनेक्शन भी मैंने कर दिया है और लाइन दे दिया है। आप वोल्टेज देखिए -12 वोल्ट, और मैं यहाँ से निकाल के यहाँ लगाया +12 वोल्ट आ रहा है दोस्तों। सप्लाई भी बन गया मेरा, और बूफर से पूरा झरझराने का आवाज़ आ रहा था वो भी दूर हो गया है। अब मैं इसे ऑन कर लेता हूँ। और इसमें ये साइड में जो बटन दिया हुआ है ये सब ये काम नहीं कर रहा है। काफ़ी कस के दबाने पर ये काम करता है और ये उल्टा पुल्टा काम करता है। सोर्स में स्टैंड बाई हो जाता है। तो ये सारा माइक्रो स्विच भी चेंज करना पड़ेगा मुझे। और सेट अभी स्टैंड बाई में ही है। मैं इसे इस साइड से बंद करके आपको दिखाता हूँ। अभी स्टैंड बाई में है और मैं यहाँ से ये स्टैंड बाई बटन दबाता हूँ। देखिए ये ब्लूटूथ मोड में चला गया, ब्लू जल रहा है। यहाँ पर देखिए ब्लूटूथ का सिंबल में ब्लू कलर का बल्ब जलेगा, ऑक्स सिंबल में रेड कलर और डीवीडी में ग्रीन कलर, यूएसबी में ग्रीन, एफएम में रेड, और ये प्रोलॉजिक का है। यहाँ पर ये सोर्स का बटन है, ये मैं दाब रहा हूँ। ये देखिए ये रेड बटन आया। ये मैं इसका बटन भी चेंज कर देता हूँ एक बार। ये इसका माइक्रो स्विच है, 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8 आठों चेंज करना पड़ेगा क्योंकि ये उल्टा पुल्टा का भी काम कर रहा है। वॉल्यूम प्लस दाबने पे सेट स्टैंड बाय में हो जा रहा है। और ये इसका यूएसबी कार्ड है। तो ये सारा को चेंज कर देता हूँ। सारा बटन नया लग गया दोस्तों। माइक्रो स्विच 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, ये रहा इसका 8 बटन खराब वाला, और ये मैंने लगा दिया है। मैं इसे टाइट करके पूरा फाइनल कर लेता हूँ। मैंने इसे भी लगा के टाइट कर दिया है। सेट को मैंने लाइन दे दिया है। अभी मैंने पेन ड्राइव लगाया है और ये देखिए अभी मैंने पॉज कर रखा है इसे, आप आवाज़ सुनिएगा। ये बज रहा है दोस्तों। मैं ज़्यादा देर बजा नहीं सकता हूँ, कॉपीराइट आ जाएगा। मैंने सारे स्पीकर पे लगा के चेक कर लिया है। ये फ्रंट, सेंटर और सराउंड सारे पे मैंने चला के चेक कर लिया है। ये सब पर बज रहा है। अब ये यूएसबी मोड में है, तो यहाँ पर ये ग्रीन एलईडी जल रहा है, प्रोलॉजिक में है, और यूएसबी में ग्रीन एलईडी जलता है, और एफएम हो जाएगा तो ये रेड एलईडी हो जाएगा। ये वीडियो फिर आपको कैसा लगा? ये इसका मॉडल नंबर है 2300X। और ये सेट और साउंड सेट डेड और साउंड प्रॉब्लम में था। ये मैंने रिपेयर किया है। इसमें ये देखिए 20-30 माइक्रो स्विच, PWM-IC TL431 से कंडेंसर, ये सारा चीज़ मैंने चेंज किया और सेट मेरा ओके हो गया दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को शेयर भी कीजिएगा। ये इसका मॉडल नंबर है। थैंक यू।